बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं एक ऐसा जुगाड़ लगा रहा हूँ जो यानी अभी पहले ये अंडा है, इसमें 2 4 6 8 अंडा बाकी है। 2 का चूज़ा निकलने वाला है और 4 चूज़ा इसका साथ है। एक ये है, 2 3 उसके साथ है। तो अभी वो अंडों पे उठ गया है, मगर चूज़ा जब उसके साथ है तो अंडों से उठ गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी ये अंडे, इसमें 2 का चूज़ा निकलने वाला है। एक ये अभी ये और अंडे हैं। ये दूसरा एक फैंसी मुर्गी है जिसके गर्दन में बाल नहीं होते हैं। तो ये अंडे मैं रख देता हूँ यहाँ इसको। आज 18 मई 2026 है। 2 4 6 8 8 ये 10, ये हो गया 12 अंडा। और ये जो अंडे हैं इसको मैं उठा लेता हूँ। तो इसमें इसको अभी उधर जुगाड़ इंक्यूबेटर है उसमें डाल देता हूँ। ये अंडा रख लेता हूँ अभी साइड में। अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पकड़ता हूँ चूज़ा। अभी ये चूज़ा थोड़ा, नहीं मारो बाबा, सब्र करो सब्र करो सब्र सब्र। यानी वो वो निकल गया बाहर। नहीं जाओ नहीं जाओ। अभी ये चूज़ा मैं उठा लेता हूँ। जब चूज़ा उठा, चूज़ा और अंडा लेके जाता हूँ तो वो अभी फिर जाके अंडों पे बैठ गया है। अभी वो फिर अंडों पे बैठ गया है माशाल्लाह। मगर ये चूज़े आवाज़ कर रहे हैं, वो फिर उठ जाता है। तो चूज़ा में निकाल लिया है। तो वो थोड़ा देर में अभी देख सकते हैं वो बैठने, अंडों पे बैठने की कोशिश कर रहा है। मगर जब चूज़ा आवाज़ दे रहे हैं तो वो फिर वो उठता है। तो इसको अभी मैं अभी इंक्यूबेटर में डाल देता हूँ। इंक्यूबेटर में डालने के बाद वो फिर वही अंडे में बैठ जाएगा, क्योंकि ये चूज़ा अभी 1 दिन का है। मसलन 1 दिन के चूज़े हैं तो वो अभी फिर वो अंडों पे बैठेंगे। ये इंक्यूबेटर इतना ख़ास नहीं है कि इस पर इतना भरोसा किया जा सके कि अंडे इसके सहारे छोड़ दें। ये अभी ये अंडा निकाल सकते हैं जो मसलन कुछ दिन का है। ये अंडा वो निकालेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मौसम गर्म है। ये चलना शुरू हो गया। वो बकाया अंडा फिर बाद में चेक करते हैं कि उसमें चूज़ा है या नहीं है। अभी ये चूज़ा, जो ये छोटा सा कपस है, उसमें तीतर के 5 और मुर्गी, कल ये इसका एक चूज़ा निकल गया था। ये थोड़ा डिस्टर्ब है मगर इसके साथ रहेगा। ये अभी इसको 2 दिन के बाद फिर इसमें थोड़ा पानी डाल देता हूँ।
कि शायद इन्हें प्यास लगे। अभी तो चेक कर रहे हैं कि वो अंडों पे बैठी है नहीं, मुश्किल नहीं है। ये यहाँ से अभी ये हो गया यहाँ से क्लियर। तो अब देखते हैं कि उसको मैंने अंडों पे बिठाया था, वो अभी अंडों पे बैठी है नहीं बैठी है, देखते हैं। अभी खजूर का भी सीज़न है, खजूर भी गिर रहे हैं, ये अभी पकने वाला है। ये अभी अंडों पे उठा है, मगर फिर जाके बैठेगा इंशाल्लाह अंडों पे। अगले वीडियो में दिखाता हूँ वो फिर अंडों पे बैठती है या नहीं बैठती है, मगर इंशाल्लाह बैठेगा। अभी ये है और अंडे वहाँ हैं।